नमस्कार दोस्तों, आपका अपना YouTube चैनल ईगल आयुर्वेदा पर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एस्कोरिल LS सिरप से जुड़ी सभी जानकारी जैसे कि डोज, उपयोग और दुष्प्रभाव आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। बने रहे आप वीडियो पर, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी तरह की जानकारी घर बैठे मिलती रहेगी। दोस्तों, एस्कोरिल LS सिरप खांसी और बलगम का इलाज करता है। यह सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में म्यूकस अर्थात बलगम को पतला और ढीला करती है, जिससे यह खांसी के जरिए आसानी से बाहर आ सके। दोस्तों, आपको बता दूं कि यह एस्कोरिल सिरप एयर पैसेज की मांसपेशियों को राहत देने में भी मदद करती है। एयर पैसेज को चौड़ा करके यह सांस लेना आसान बनाती है। दोस्तों, एस्कोरिल LS सिरप में लेओसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सोल और गुआइफेंसिन एक एक्टिव इंग्रेडिएंट्स के रूप में मौजूद है, जो हमारे खांसी और बलगम का इलाज करता है। दोस्तों, आप बलगम वाली खांसी के लिए एस्कोरिल LS सिरप का इस्तेमाल ज़रूर करें। आपको इस सिरप से बेहद लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, इस सिरप का डोज बच्चों में जैसे 1 से 5 साल के जो बच्चे हैं उसके लिए 2.5 ml और 5 से 10 साल के बीच के बच्चों में 5 ml इस सिरप का सेवन कराएं। यंग लोग और बुजुर्ग लोग इस सिरप को 10 ml की मात्रा में सेवन करें। दोस्तों, एस्कोरिल LS सिरप को पानी के साथ खाना खाने के बाद 2 बार सेवन करें। जिसको खांसी ज़्यादा है या जिसको प्रॉब्लम ज़्यादा है, इस सिरप को दिन में 3 बार ले सकते हैं। दोस्तों, एस्कोरिल LS सिरप के सेवन से आपको कभी कभी दुष्प्रभाव देखने को मिल सकता है, जैसे कि मुंह का सूखना, कफ, नाक का बहना, कांपना, सिर में दर्द, बेचैनी, सिर चकराना, नींद की समस्या, मितली। इस तरह की समस्या इस सिरप को लेने के बाद आती है तो आप तुरंत ही नज़दीकी चिकित्सक से सलाह लें। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि किसी भी अन्य गंभीर बीमारी से पीड़ित व्यक्ति इस सिरप का सेवन चिकित्सक के सलाह पर लें। दोस्तों, एस्कोरिल LS सिरप खांसी और बलगम के इलाज के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। आप इस सिरप का इस्तेमाल करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इस सिरप के सेवन से कैसा लगा। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी आपको थोड़ा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर भी करें। मिलते हैं आपसे इसी तरह की नई वीडियो के साथ में।